जयपुर में आयोजित श्री भंवर सिंह मेमोरियल शूटिंग चैंपियनशिप में शेखावटी शूटिंग रेंज के खिलाड़ियों ने गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। शेखावटी शूटिंग रेंज के दीपेंद्र सिंह शेखावत ने बताया कि सब यूथ मेंस एयर पिस्टल में अभिनव कुमार ने गोल्ड मेडल जीता है। रिद्धि भूकर ने 10 मीटर एयर राइफल जूनियर वुमन और 10 मीटर एयर राइफल यूथ वुमन दोनों श्रेणी में गोल्ड मेडल जीता है। यूथ वुमन एयर पिस्टल में जयंती कुमावत को सिल्वर मेडल और सब यूथ वुमन एयर पिस्टल में जयंती चौधरी को ब्रॉन्ज मेडल मिला है। रेंज के पीयूष चौधरी और पीयूष सैनी ने अपनी कैटेगरी में 361 स्कोर करके उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। शेखावत ने बताया कि अब खिलाड़ी 12 से 19 अगस्त तक जयपुर में होने वाली स्टेट चैंपियनशिप की तैयारी में जोर शोर से जुटे हैं।